गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, सॉरी फॉर बिट डिले. बेसिकली एक्चुअली डीआईपी लैब ऑफ 6 IIT वाज कंटिन्यू, दैट इज अ थिंग. अमीशा, अवंतिका, चारू, प्रांजलि, प्रतिभा, लास्ट क्लास में वी वर स्टार्टेड द ब्रिलियंट जोन मॉडल. Tomorrow I will not take your class. I will now directly take your class on Monday. Okay? Or we'll see. I will inform you. आज अपना midterm के according तो course हो जाएगा. ठीक है? Before going for the Brillouin Zone model, Wagner seed cell must be known to us. So Wagner seed cell क्या होता है? That is the after the Egan, Wigner and Seize. That is a scientist, is a type of a Voronoi cell. क्यों use होता है ये? Study of crystalline material in a solid state physics. And the concept of Brillouin Zone was developed by the French physicist Lino Brillouin. That is why it is known as Brillouin Zone. ठीक है? So the concept of Brillouin Zone is behind the Wagner cell. Wagner seed cell, and Wagner seed cell भी it is named after its scientist. Name, that is this one and this, and Brillouin Zone is developed by the French physicist, that is Lino Brillouin, that is why it is called Brillouin Zone. Is it clear? Now, before going for a Brillouin Zone model, one must know what is the Wagner seed cell. Wagner seed cell around a lattice point, basically defined as the locus of the point in the space that are closer to that lattice point than to any of the other lattice point. ठीक है, आई जस्ट सजेस्ट यू टू राइट डाउन दिस, क्योंकि तुम्हारा Brillouin Zone का बेसिक कंसेप्ट ही यही है. ठीक है, इट कैन बी शोन मैथमेटिकली दैट Wittgenstein सेल जो है, इट इज अ प्रिमिटिव सेल स्पैनिंग द एंटायर डायरेक्ट स्पेस विदाउट लिविंग एनी गेप्स और होल्स. एंड Wagner seed cell जो है, it is a reciprocal space that is known as the first Brillouin Zone, and it is made up of drawing planes normal to the segments joining nearest lattice points to the particular lattice point through the midpoints of such segments. Basically jo Wagner seed cell hai usi ko, us lattice ko hi hum nearest lattice cell ko is tarah se arrange karte hain, midpoints ko arrange karke, that form our Brillouin Zone. That is a physics part. Okay. I'm giving you time, please note down beta fast.
हैव यू कंप्लीटेड बेटा? ओके, वॉइस मैसेज कर लिया करो, ठीक है? थोड़ा अंडरस्टैंड तो टिपिकल है, लेकिन वेल, आइडेंटिफाई द रीजन क्लोजेस्ट टू अ गिवन लैटिस पॉइंट, देन इट्स द नेबर इन वन डायमेंशन. लाइक दिस इज ए एंड बी पॉइंट, ये प्लेन है, दैट इज परपेंडिकुलर बाइसेक्ट द लाइन ज्वाइनिंग पॉइंट ए एंड बी, ठीक है? तो नीचे सारे ऑल पॉइंट्स ऑन दिस साइड of the perpendicular bisectors are closer to the point B than to point. इस तरह से इस lattice form लेते हैं और फिर इसका जो ये है, no need to draw this, जहाँ draw करना रहेगा मैं बताऊंगी. फिर identify the region closest to the given lattice point than its neighboring in a two dimension space like this. क्या? फिर टू डायमेंशन में वेनिस इज सेल अगर हम लेते हैं, रेक्टेंगुलर वेनिस इज सेल, कंसीडर द लेटेस्ट शोन, देन दिस सेल कैन बी अ यूनिट सेल लाइक दिस, और फिर सेलेक्ट द लेटेस्ट पॉइंट टू ड्रॉ. मतलब इसमें हम इस तरह से हेक्सागोनल ले सकते हैं, पेंटागोनल ले सकते हैं, लाइन ड्रॉ लाइंस दैट परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट द कंस्ट्रक्शन लाइंस. And select the latest point and draw the construction. The smallest enclosed area shows the vagueness is same. That is going to be there. Now comes final the your. ये just एक background था lattice cell या veneer cell किस तरह से होता है उसके लिए. Now Brunner zone is defined as the Wagner cyst. यहाँ से note down करो. It is Wagner cyst primitive cell in a reciprocal lattice. वैगनर सीज सेल तो तुम्हें बता दिया क्या होता है. व्हाट इज प्रिमिटिव सेल? सो प्रिमिटिव सेल इज डिफाइन एज अ यूनिट सेल व्हिच कंटेन्स द लैटिस पॉइंट एट कॉर्नर्स ओनली. ये कॉर्नर्स ओनली पे जिसके लैटिस पॉइंट्स रहते हैं, दैट इज कॉल्ड योर प्रिमिटिव सेल. ठीक है, राइट डाउन दिस. इट इज अ वैगनर सीज प्रिमिटिव सेल इन अ रेसिप्रोकल लैटिस. एंड प्रिमिटिव सेल जो है वो क्या होते हैं, वो डिफाइन होते हैं एज अ यूनिट सेल that is contain the latest point at corner only. Okay, some are direct space, some are reciprocal space. Constructions ki jahan tak baat aati hai, this I suggest you to write down, that is constructed from the planes which are perpendicular or a bisectors of all reciprocal lattice vector. First zone jo hota hai Brillouin zone ka, that is the smallest volume about the origin that is going to enclosed by this plane, and second zone is a volume between the first zone and the next set of plane.
हाँ ऋषि, कि बेटा इस तरह के लेटिस होते हैं, बिट टिपिकल टू अंडरस्टैंड, बट यस 2π a - 2π a माइनस 2π a एंड 2π a, ठीक है? ठीक है, इस तरह से लेटिस फॉर्म करके, ये तुम और नेट पे देख लेना, थ्योरेटिकल है थोड़ा सा, रीजंस एंड ये है, यही है इसमें, दैट इज दैट्स इट। नाउ वी आर स्टार्टिंग विद आवर न्यू यूनिट, ठीक है? सो आई एम जस्ट अगेन 2 मिनट एट अ ग्लांस रिकॉलिंग, दैट्स इट फॉर योर फर्स्ट मिड टर्म सिलेबस, फर्स्ट एंड सेकेंड यूनिट। ब्रेन जोन मॉडल वॉज द लास्ट विच वी हैव डिस्कस्ड। इसके जो लैटिस वगैरह हैं वो तुम्हें बुक या नेट पे मिल जाएंगे, वो तुम बना लेना। कैपी मॉडल, श्रोडिंगर इक्वेशन, पार्टिकल इन अ बॉक्स, डिजनरेंसी, बैंड थ्योरी, डेंसिटी ऑफ स्टेट, ऑल आर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स विच हैव बीन बी कंप्लीट। नाउ वी आर स्टार्टिंग विद द थर्ड यूनिट, दैट इज नैनो स्केलिंग। फॉर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू ऑल्सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। Today I am just giving you briefing, then the challenge of nano scale and all we'll discuss in the next class. From this you will feel bit good and better, because and quite interesting, the designing of FinFET, MOSFET, all is going to be there. The physics part is over now and electronic part has been started. So in this unit, shrink down approach is one thing, then introduction to CMOS scaling, नैनो स्केल मॉसफेट, फिनफेट, वर्टिकल मॉसफेट, लिमिट्स टू स्केलिंग अपन फर्स्ट पे ही डिस्कस कर लेंगे पहले ही, एंड सिस्टम इंटीग्रेशन लिमिट्स लाइक इंटरकनेक्ट इश्यूज एंड ऑल। सो इसमें सबसे पहले जो अपन डिस्कस कर रहे हैं आफ्टर द श्रिंक डाउन अप्रोच, कल जो या जब भी हमारी क्लास होगी उसमें हम जो डिस्कस करेंगे, दैट इज लिमिट्स टू स्केलिंग एंड सिस्टम इंटीग्रेशन लिमिट। दीज आर द टू टॉपिक्स विच वी आर गोइंग टू डिस्कस। Now what comes? What is a shrink down approach? Basically, shrink down approach is nothing but top down approach of a process of miniaturing or the breaking down bulk material structure, retaining the original integrity. दो तरह की इसमें टेक्निक होती है कंस्ट्रक्शन की, एक तो होती है बॉटम अप और एक होती है टॉप डाउन। बॉटम अप अप्रोच जो रहती है, दैट इज द इन्वॉल्व बिल्डिंग नैनो मटीरियल्स from the atomic scale, whereas the top down approach to fabrication jo rehti hai, it involves the lithographic patterning technique, short wavelength optical sources, and this top down approach is a simplicity with making the decision with more people as a more complex,
स्पीड विल टिपिकली टेक मोर टाइम. ये है, दैट इज नॉट वेरी मच गोइंग टू बी आस्क इन यूर नैनो स्केलिंग, अदर टॉपिक्स आर ऑल्सो गोइंग टू देयर. मेन क्राइटेरिया इज CMOS scaling. This I suggest you to write down. What is scaling? That is the theory made by Mead and Donard, allows a photograph copy reduction. That is the approach feature size reduction in CMOS technology, while the dimension shrinks. Scaling theory causes the field strength in the MOS transistor to remain the same across the different process generation. टेक्नोलॉजी स्केलिंग, यहाँ से ये वाला पॉइंट लिख लेना, इट रिजल्ट्स इन रिडक्शन ऑफ लैटरल एंड वर्टिकल डायमेंशन. स्केलिंग मीन्स नथिंग, स्केलिंग मीन्स योर ऑप्टिमाइजेशन, योर रिडक्शन. जो भी साइज है मेरी डिवाइस का, उसको मैं कितना ऑप्टिमाइज कर सकती. ठीक है, द सप्लाई वोल्टेज VDD इज स्केल डाउन टू रिड्यूस पावर डिसिपेशन. That is to maintain the device reliability. The threshold voltage is probability, or you can say proportionally scale down in order to maintain the performance. So scaling is nothing. The scaling theory developed by Mead and Don, and this is the approach of the reduction, dimension reduction. Scaling theory, वैसे दोनों ही पैरा important है. I am giving you time to write down. It causes the field strength and the MOS transistor to remain same across the different प्रोसेस ट्रांजिशन. ठीक है, और टेक्नोलॉजी स्केलिंग जो है वो रिजल्ट करती है तुम्हें रिडक्शन ऑफ लैटरल एंड वर्टिकल डायमेंशन. राइट डाउन, देन विल मूव फर्दर. बेटा यस, अदिति, अमीशा, अवंतिका, मैं एक बार अटेंडेंस ले लेती. अदिति, अवंतिका, अमीशा, यस, चारू, प्रतिभा, यस, प्रियंका, प्रेजेंट मैम, प्रेजेंट मैम. जल्दी लिख लो, फिर आगे मैं बताती हूँ इसमें. यस, लिख लिया. ओके चारू, सो व्हाई, व्हाट इज द नीड ऑफ स्केलिंग इन VLSI? अब जो थर्ड और फोर्थ यूनिट तुम्हारी है वो पूरी स्केलिंग पे आएगी, और अभी हमने स्केलिंग की बात भी करी तो हम कह रहे हैं कि रिडक्शन इन द फील्ड स्ट्रेंथ, ऑक्साइड बैकग्राउंड, पार्टिसिपेशन, साइजिंग वगैरह सब में करना है. तो व्हाई देयर इज अ नीड, सो दिस इज अ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन व्हिच यूज्ड टू कम अंडर टू मार्क्स क्वेश्चन. व्हाट इज अ नीड ऑफ स्केलिंग इन अ VLSI? सो रिडक्शन इन अ साइज, दैट इज अ डायमेंशन ऑफ MOSFET, इज रिफर्ड एज स्केलिंग. स्केलिंग मीन्स क्या है? रिडक्शन इन अ साइज और डायमेंशन इन ऑर्डर टू मीट द डिमांड ऑफ हाई डेंसिटी चिप.
हाई डेंसिटी चिप में हमें हाई चिप, बड़ी चिप की जरूरत होती है, लेकिन उसका साइज हमारे पास हमें नीड होती है स्केल डाउन. सो दैट इज गोइंग टू बी द रिडक्शन इन द साइज ऑफ ट्रांजिस्टर, सो दैट द हाई पैकिंग डेंसिटी कैन बी अचीव. सो इफ वी वॉन्ट अ हाई डेंसिटी चिप, सो इट द साइज यूज टू बी ह्यूज, सो जस्ट नीड वी नीड टू स्केल डाउन द साइज एंड द पैकिंग डेंसिटी दैट इज गोइंग टू बी अचीव बाय दिस. नाउ लिमिट्स टू स्केलिंग की जब बात आती है, फंडामेंटल लिमिटिंग फैक्टर्स आर द इलेक्ट्रॉन थर्मल एनर्जी, टनलिंग लीकेज थ्रू द गेट ऑक्साइड, 2D इलेक्ट्रोस्टेट, दैट इज नॉट इम्पॉर्टेंट. टाइप्स ऑफ स्केलिंग इज देयर, 4 स्केल्स ऑफ मेजरमेंट इज गोइंग टू बी देयर, दैट इज नॉमिनल, ऑर्डिनल, इंटरवल और द रेशियो. ईच लेवल ऑफ मेजर हैज सम इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टीज दैट इज गोइंग टू बी यूजफुल इन स्केलिंग द पैरामीटर. ये अपन डिटेल में पढ़ेंगे, अभी जस्ट आई एम एक्सप्लेनिंग यू द इंट्रोडक्टरी पार्ट. ठीक है, अब ये नो नीड टू राइट डाउन. जस्ट नैनो स्केल मॉस्फेट क्या होता है तुम्हारा? मॉस्फेट जो है दैट इज मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर दैट इज गोइंग टू इमर्ज ओवर द लास्ट फ्यू डिकेड्स, एंड द स्टडी ग्रोथ ऑफ मॉस इज एट्रीब्यूटेड टू द स्केलिंग एंड दैट रीच टू द नैनो स्केल 10^-9. Or we can say the sub-90 N. Okay. अब DG MOSFET की बात करते हैं. ये बिफोर स्टडिंग FinFET डबल गेट ट्रांजिस्टर MOSFET को पढ़ना नेसेसरी है हमारे लिए, एंड दैट इज अ मल्टीपल गेट डिवाइस दैट इज गोइंग टू बी कंट्रोल बाय सिंगल. यहां से मैं जरूर कहूंगी कि तुम डेफिनेशन लिखो. What is a nano scale MOSFET? A MOSFET which is designed in 10^-9. और सब 90 N. ठीक है, यहां से लिख लो डीजी मॉसफेट क्या तुम्हारा? मल्टी गेट डिवाइस है, मतलब एक सिंगल मॉस में मल्टीपल गेट्स जब रहते हैं दैट इज कॉल्ड योर डीजी मॉसफेट, एंड इट इनकॉर्पोरेट्स मोर देन वन गेट इनटू अ सिंगल डिवाइस एंड मल्टीपल गेट्स कंट्रोल्ड व्हाट? सिंगल गेट इलेक्ट्रोड, वेयर एज द मल्टीपल गेट सरफेस इलेक्ट्रिकली एज अ सिंगल गेट इंडिपेंडेंट गेट इलेक्ट्रोड्स, एंड मल्टी गेट डिवाइस is sometimes called your multiple independent gate activity. आज जस्ट अपन इंट्रोडक्शन कर रहे हैं, नेक्स्ट क्लास से इसकी डिटेल स्टडीज करें. ठीक है, जल्दी लिख लो. लिख लिया बेटा?
ओके प्रांजलि, मल्टीपल गेट मॉस्फेट की जहां बात आती है, तो सबसे पहला मल्टीपल गेट मॉस्फेट जो है तुम्हारा डीजी मॉस्फेट होता है, डबल गेट मॉस्फेट, इट एम्प्लॉयज द कन्वेंशनल प्लेनर डबल गेट मॉस्फेट, डब एज इट्स नेम सजेस्ट, सिंगल मॉस्फेट में हमारे टू गेट्स पाए जाते हैं इसमें। इट इज ऑब्जर्व दैट द डीजी मॉस्फेट प्रोवाइड गुड कंट्रोल ऑन द लीकेज करंट ओवर द कन्वेंशनल बल्ब, VT is 2.7 times greater ion and DG MOSFET. ठीक है, DG MOSFET means in a single MOS I have a two gate. इसके भी मैं डायग्राम्स और वो सब अपन शेयर करेंगे नेक्स्ट क्लास में। इसके बाद आता है FinFET, that is a fin filled effect transistor. ये भी मल्टी गेट डिवाइस है, ये आई सजेस्ट कि तुम लिखो। बिल्ड इन अ सबस्ट्रेट, गेट इज प्लेस्ड ऑन टू थ्री और फोर साइड, मीन्स FinFET में कितने ट्रांजिस्टर हमारे गेट्स होते हैं, थ्री गेट्स अवेलेबल ऑन अ सिंगल चिप, दैट इज टू थ्री और फोर साइड्स चैनल, गेट इज प्लेस्ड ऑन टू थ्री और फोर साइड्स ऑफ द चैनल, रैप्ड अराउंड द चैनल फॉर्मिंग अ डबल गेट स्ट्रक्चर, एंड दिस डिवाइस हैज बीन गिवन द जेनरिक नेम FinFET, दैट इज सोर्स ड्रेन रीजन फॉर्म्स फिन्स ऑन द सिलिकॉन सरफेस। ठीक है, and it has the higher integration density as compared to the planar MOSFET. Also, the fabrication of FinFET is very easy. So, DG MOSFET mein, in a one MOSFET, two gates used to be there. FinFET mein, three gates used to be there. Two, three and four sides of the channel are going to be wrapped around the channel. Okay? Forming a double gate structure. तो शुभम अभी आया, ठीक है, दैट इज FinFET। उसके बाद अपन ये लिख लिया क्या, ये वाला फर्स्ट फर्स्ट पैरा लिख लो बस इसमें, दैट इज अ मल्टीपल गेट डिवाइस दैट इज बिल्ड ऑन सबस्ट्रेट वेयर गेट इज प्लेस ऑन टू थ्री एंड फोर साइड्स ऑफ द चैनल दैट इज गोइंग टू रैप्ड अप अराउंड द चैनल फॉर्मिंग द डबल गेट, और ये वाली नीचे वाली लाइन दैट इज इट हैज अ हायर इंटीग्रेशन डेंसिटी एज कंपेयर टू द प्लेनर मॉस्फेट एंड फैब्रिकेशन ऑफ FinFET इज वेरी इजी। फाइन, इसके बाद थर्ड ट्रांजिस्टर जो हमें पढ़ना है डिटेल में, दैट इज अ वर्टिकल मॉस्फेट, that is a MOSFET is switch large amount of current, power MOSFETs use the vertical structure, vertical MOSFET is a power MOSFET that use the vertical structure with a source and drain terminal at the opposite sides of the chip and the vertical orientation eliminates the crowding at the gate and the of it offers the larger channel width, it is a famous, why it is so you need to write down, मेटल ऑक्साइड स्विच अमाउंट, करंट दैट इज अ पावर मॉस्फेट दैट इज यूजिंग द वर्टिकल स्ट्रक्चर्स, डिवाइड इज फेमस, इट इज फेमस फॉर द लो कॉस्ट हाई परफॉर्मेंस एंड दे आर प्रपोज्ड एज अ पॉसिबल डिवाइस आर्किटेक्चर टू अलाउ कंटिन्यूड स्केलिंग अलॉन्ग विद द ITR's रोड मैप्स। That's it in this topics. So next class में अपन
सबसे पहले तो लिमिट्स टू स्केलिंग, सिस्टम इंटीग्रेशन लिमिट एंड इंटरकनेक्ट इश्यूज देखेंगे। आफ्टर दैट डीजी मॉस्फेट, फिनफेट, वर्टिकल मॉस्फेट। ये यूनिट छोटी है लेकिन कर लेंगे। ओके सो सी यू, आई विल इन्फॉर्म यू। फॉर क्लासेस टुमारो ना, ठीक है। अदिति, अमीशा, अर्पित ने अभी ज्वाइन किया है और एक शुभम ने। ओके सी यू, टेक केयर बेटा।